हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुनीता सुहानी चैनल में। तो दोस्तों, आप सभी के लिए लेकर आ गए हैं दिल को छू जाने वाली लामुहब्बत शायरी। अगर आप भी किसी से सच्चा प्यार करते होंगे तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। कि सोचा तुम्हें लिए तरसना छोड़ देंगे, कि सोचा तुम्हारे लिए तड़पना छोड़ देंगे। मैंने अपने दिल से कहा ए दिल भूल जा उसे, कि मैंने अपने दिल से कहा ए दिल भूल जा उसे। दिल ने कहा दोबारा ये बात बोला ना तो धड़कना छोड़ देंगे, कि धड़कना छोड़ देंगे। कि तू चाँद और मैं सितारा होता, कि तू चाँद और मैं सितारा होता, आसमान में एक आशियाना हमारा होता। लोग तुम्हें दूर से देखते, कि लोग तुम्हें दूर से देखते, नज़दीक से देखने का हक बस हमारा होता, कि नज़दीक से देखने का हक बस हमारा होता। कि तुमसे बात किए बिना हमारा जी नहीं लगता, कि तुमसे बात किए बिना हमारा जी नहीं लगता। तुम्हारी आवाज़ सुने बिना दिन नहीं गुजरता। बात करने के लिए ना सही, अपनी आवाज़ सुनने के लिए दिन में एक बार रोज़ कॉल कर लिया करो मेरी जान, कि कॉल कर लिया करो मेरी जान। कि धड़कता है दिल अटकती है सांसें, कि धड़कता है दिल अटकती है सांसें। तुम्हारे बिना हम जी नहीं पाते, कि तुम्हारे बिना हम जी नहीं पाते। तुम्हें सुनकर ही चल रही है सांसें, कि तुम्हें सुनकर ही चल रही है सांसें। हमारी सामने तो तुम हमारे आ ही नहीं पाते, हमारी सामने तो तुम आ ही नहीं पाते। कि मेरी सांसें तू मेरी धड़कन तू, कि मेरी सांसें तू मेरी धड़कन तू। मेरे सपनों में तू मेरे एहसासों में तू। तेरे सिवा अब कुछ भी नहीं ज़िंदगी में मेरा, कि तेरे सिवा अब कुछ भी नहीं ज़िंदगी में मेरा। दिन भी तू मेरी रात भी तू, कि दिन भी तू मेरी रात भी तू। कि रात का अंधेरा तेरी जुल्फ़ों से बेहतर नहीं, कि रात का अंधेरा तेरी जुल्फ़ों से बेहतर नहीं। दिन का उजाला तेरे नूर से कम लगता नहीं। तू इतनी अजीज़ है मेरे लिए, कि तू इतनी अजीज़ है मेरे लिए। तेरे दिए हुए गम भी, कि तेरे दिए हुए गम भी मुझे अब खुशी लगता है, कि तेरे दिए हुए गम भी मुझे खुशी लगता है। कि हमने दुआ भी मांगी तो तेरे हक़ में भी मांगी, कि हमने दुआ भी मांगी तो तेरे हक़ में मांगी। अपने लिए मांगना हम भूल गए शायद, कि अपने लिए मांगना हम भूल गए थे शायद। जो भी मांगा बस तेरे लिए मांगा, कि जो भी मांगा बस तेरे लिए मांगा। तुझे पाकर हमने सब कुछ पा लिया शायद, कि तुझे पाकर हमने सब कुछ पा लिया शायद। कि तुझसे मोहब्बत इस कदर हो चुकी है, कि तुझसे मोहब्बत इस कदर हो चुकी है, कि अब जीने के लिए हमें सांसें की नहीं, कि अब जीने के लिए हमें सांसें की नहीं। बस तुम्हारी ज़रूरत है, कि बस तुम्हारी ज़रूरत है। कि तेरे दूर जाने से मैं काँप जाती हूँ, कि तेरे दूर जाने से मैं काँप जाती हूँ। तेरे धमकाने से मैं डर सी जाती हूँ। मुझे डर है कि कहीं तू हमेशा के लिए मुझे दूर ना हो जाए। इसीलिए तेरे हर हाँ में अपनी हाँ मिलाती हूँ, कि अपनी हाँ में हाँ मिलाती हूँ।